दोस्तों, यदि आपकी हड्डियों से आती है कटकट की आवाज, तो ये 3 चीजें खाए तुरंत मिलेगी राहत। एक, मेथी दाने का सेवन हड्डियों के लिए फायदेमंद होगा। इसके लिए रात को आधा चम्मच मेथी दाने पानी में भिगो दें, फिर सुबह मेथी दानों को चबा-चबा कर खाएं। साथ ही इसके पानी को भी पी लें। नियमित रूप से ऐसा करने से हड्डियों से आवाज आना बंद होने में मदद मिलेगी। 2, दूध पिएं। हड्डियों से कटकट की आवाज आने का मतलब ये भी हो सकता है कि उनमें लुब्रिकेंट की कमी हो गई हो। अक्सर उम्र बढ़ने के साथ-साथ यह समस्या बढ़ने लगती है। इसलिए शरीर को पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम देना बहुत जरूरी है। कैल्शियम के अन्य स्रोत लेने के अलावा भरपूर दूध पिएं। 3, गुड़ और चना खाएं। भुने चने के साथ गुड़ का भी सेवन शरीर के लिए बेहद फायदेमंद माना जाता है। भुने चने में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और विटामिन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। दिन में एक बार गुड़ और भुने हुए चने जरूर खाएं। इससे हड्डियों की कमजोरी दूर हो जाएगी और कटकट की आवाज आना भी बंद हो जाएगी। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इसी प्रकार के इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमको फॉलो करना ना भूलें। यदि आप किसी की मदद करना चाहते हो तो इस वीडियो को शेयर अवश्य कर देकर भला होगा भला।